अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। भारत में अक्सर आंदोलन और विरोध प्रदर्शन तो होते ही रहते हैं। एक स्वतंत्र देश में ऐसा होना आम बात है। ये विरोध प्रदर्शन आपराधिक नहीं बल्कि कई बार देश की जनता के हित में भी साबित होते हैं। लेकिन जब बात मुस्लिम समुदाय की आती है तो यह विरोध प्रदर्शन हिंसक और आपराधिक बता दिए जाते हैं। जब मुस्लिम समुदाय मोहम्मद साहब की शान में हुई गुस्ताखी के खिलाफ उस कुतिया नुपुर शर्मा और भड़वे नवीन जिंदल की गिरफ्तारी के लिए शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे थे तो उनके ऊपर गोलियां चलाई गईं, लाठियां बरसाई गईं, हत्ता कि उनके घरों पर बुलडोज़र चला दिया गया। क्यों? क्योंकि ये सरकार चाहती है कि उसके खिलाफ कोई आवाज़ ना उठाए। जो आवाज़ उठाए उसके घर तोड़ दो। घर तोड़ना मतलब आदमी की रीढ़ की हड्डी तोड़ देना। वो कुछ भी नहीं कर पाएगा, वो अपना घर परिवार देखेगा या आवाज़ उठाएगा। ऐसा ही CAA NRC के टाइम पर हुआ। CAA NRC के बाद 2 साल बाद तक घरों से लड़कों को उठाया गया और उनको 50,000 60,000 जैसी जिसकी हैसियत वैसी उनको पैसे लेकर छोड़ा गया। डर की राजनीति। लेकिन जब 2016 में जाट आंदोलन हुआ तब जाटों ने पुलिस को बंधक बना लिया था। ये तो आप लोगों को याद ही होगा। इसलिए सेना को भी बुलाना पड़ा था। लेकिन क्या उस समय उनके घरों पर बुलडोज़र चलाया गया? नहीं। सन 2018 में जब फिल्म पद्मावती रिलीज़ हुई तब करणी सेना ने एक स्कूल बस को अगवा कर बंधक बना लिया, बच्चों को भी नहीं बख्शा। तब क्या करणी सेना के सदस्यों पर या उन लोगों पर बुलडोज़र चलाया गया या कोई कार्रवाई हुई, गोली चलाई गई? जवाब है नहीं। लेकिन जब बात मुस्लिम समुदाय की आती है तो हिंसक बता दिया जाता है। आप वीडियोस देखिए, सच्चाई पर जाइए। वो लोग शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे थे, उनको हिंसक किसने बनाया? बल्कि 16 साल का एक रांची का एक बच्चा जो गोली से मारा गया है, उसको इंसाफ कौन देगा? चलो ये तो पुरानी घटनाएं हैं, मान लेते हैं। 2016 की जाटों का आंदोलन, 2018 पद्मावती। कल यानी बुधवार को सरकार की अग्निपथ स्कीम के विरोध में बिहार में रेलवे ट्रैक जाम कर दिया गया, तोड़फोड़ की गई, आगजनी की गई। अब देखना यह है कि क्या सरकार इन लोगों के घर पर भी बुलडोज़र चलाएगी। ये दोहरा मापदंड अभी भी जारी रहेगा। इन सभी घटनाओं से पता चलता है कि यह सरकार सिर्फ मुस्लिम विरोधी सरकार है। मुस्लिमों को अटैक करना, इनको डराना, इनको धमकाना, सिर्फ यही इस सरकार का एजेंडा है ताकि इनको वोट आए। मेरा एक सवाल आपसे और देश की सरकार से, दोनों से है। मैं पूछना चाहता हूं कि जो शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हैं उनके घरों पर बुलडोज़र चलाना सही है, या जो देश में रेप कर रहे हैं, आतंकवाद मचा रहे हैं, कश्मीरी पंडितों पर अभी बहुत अत्याचार हो रहा है, वहाँ के जो आतंकवादी हैं, आप उनके घरों पर बुलडोज़र चला सकते हैं। उन मुद्दों पर आप नहीं काम करेंगे। बुलडोज़र चलाना है तो इन लोगों पर चलाइए जो क्रिमिनल हैं। देश के मासूम लोगों को जो टैक्स दे रहे हैं, जो देश के विकास में सहयोग दे रहे हैं, आप उन मासूमों को डराना धमकाना बंद कीजिए और जो वाकई में गुनहगार हैं उन्हें सज़ा दीजिए। तो आप लोगों से मेरा यही सवाल है, कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, सरकार ये दोहरा मापदंड कब बंद करेगी? क्या ये बुलडोज़र की कार्रवाई उचित है? मेरी वीडियोज़ अगर पसंद आती हों, आप प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। अगले मुद्दे के साथ फिर मिलूँगा आपसे, तब तक के लिए शब ब खैर।